तो एक दिन जब मैं पार्क में अमरूद तोड़ने गया था तभी मुझे पीछे से किसी ने आवाज दी, लेकिन जब मैं पीछे मुड़कर देखता हूँ तो मुझे वहाँ पर कोई भी नहीं दिखाई देता है। इसलिए मैं वहाँ से जाने लगता हूँ, लेकिन तभी वो आवाज मुझे फिर से सुनाई देती है, जिससे मुझे लगता है कि हो सकता है कि कोई मेरे साथ मजाक कर रहा है। यही सोचते हुए मैं घर आ जाता हूँ और मजे से बैठकर टीवी देखने लगता हूँ। अगर तभी वो आवाज मुझे कमरे के अंदर भी सुनाई देने लगती है, जिससे मैं बहुत ज्यादा हैरान हो जाता हूँ। इसलिए मैं अपने पूरे कमरे में इधर उधर देखने लगता हूँ, लेकिन मुझे वहाँ पर कोई भी नहीं मिलता है। जिसके बाद मैं उस आवाज को इग्नोर करके अपना फोन चलाने लगता हूँ और थोड़ी देर बाद रात हो जाती है और मेरे सोने का टाइम भी हो जाता है। पर तभी वो आवाज मुझे फिर से सुनाई देने लगती है, जिससे मैं बहुत ज्यादा डर जाता हूँ और मैं किसी तरह हिम्मत करके अपने पूरे कमरे की छानबीन करता हूँ, लेकिन मुझे वहाँ पर कोई भी नहीं मिलता है, जिससे मुझे लगने लगता है कि शायद मेरे पीछे कोई भूत पड़ गया है। और तभी मुझे ऐसा फील हुआ कि मेरी जेब के अंदर कुछ रखा हुआ है। और जैसे ही मैं उसे बाहर निकालता हूँ मैंने देखा कि मेरी जेब के अंदर एक बड़ा सा स्पीकर रखा हुआ है, जिसे बंटू एक रिमोट की मदद से ऑपरेट कर रहा था। जाते वक्त बंटू मुझे एक लेटर देता है जिसमें लिखा था बिना स्क्रीन को टच किए वीडियो को लाइक करना इम्पॉसिबल है।